उनको हटाते चलना है, ये लोग जोड़ते चलना है। तो पहले आप कलर नोट कर लें। छोटा हो रहा है। क्या मैं पकड़ लूँ? नहीं, इधर कर लो थोड़ा सा। इसमें अब आपको करना क्या है कि पहले इनके कलर नोट कर लें। लाल इधर है, काला उधर है, सफेद और हरा, भैया लाल हरा और काला सफेद। रेड ग्रीन वाइट वाइट ब्लैक एक तरफ है, ग्रीन और रेड एक तरफ है। ये सीक्वेंस है। अब ये एक तरह से इस तरह से रेड ग्रीन लगाते चलें। रेड ब्लैक। अब ब्लैक सब लास्ट में ब्लैक है। कहाँ लगा रहा हूँ? उसमें ब्लैक उसमें लगेगा, उस पर नहीं लगेगा। इसमें लगेगा, ठीक है। 4 है ना? हाँ सही सही, ठीक है। तो उधर बस अभी सही से नहीं लगा। वाइट। बस बहुत है इस पर, ज़्यादा हो जाएगा तो। हो गया बस। अब हरा वाला तो इसके अंदर से धुआं क्यों निकल रहा है? इसके अंदर प्लास्टिक लगी हुई है, पहले से लग रहा है वो प्लास्टिक जल रही है। सर बहुत बुरा लग रहा है, आंसू आ रहे हैं। अब मेम्ब्रेन जलाओगे। सर कुछ दिख ना रहा धुएं की वजह से। अब लास्ट में बस हो गया। अरे नहीं लगेगी यार। लाल हरा आपस में स्पॉट हो रहा है। बस तो वही कोई तार आपने मिला हुआ तो नहीं है? सर एक लग रहा है, 1 मिनट थोड़ा। यह लाल हरा वो मुझे लग रहा है कुछ कुछ गड़बड़ कर रहा है ज़्यादा, मतलब ठीक है। ठीक है। अब ये हमारा कीबोर्ड, आप इस केबल को सही से डालकर इसे हटा दो पहले, आयरन हटाओ यहाँ से। हाँ मैंने तो बुला दिया है। शाबाश। अब आराम से प्लेट रख के इसे प्लेस कर दो। अब ये मत आराम से, अब इसे सारे पेज आप टाइट कर देंगे।